वो सदा ही चीखती चिल्लाती थी, दिन भर उधम मचाती थी, चिड़ियों जैसी चहचहाती थी, इससे मिलती उससे बतियाती थी। त्योहार मनाने का बड़ा चाव था, हर त्योहार पर कुछ ना कुछ मीठा बना लाती थी। सुबह सवेरे उठकर नहाकर सिंदूर बिंदिया गजरा सजाती थी। जीवन जीने का चाव था, जैसे चाव से जीवन बिताती थी। सदा कोई ना कोई गीत गुनगुनाती थी, इसको आलिंगन उसको प्यार, हर किसी की मनोहार। तो डांट भी खूब खाती थी, कुछ तो उम्र अनुसार व्यवहार करो, बहू हो माँ हो पत्नी हो सलीके में रहो। वो हाँ हाँ में सर हिलाती थी, फिर जाती कुछ चटपटा सा बना लाती थी। वो सदा ही चीखती चिल्लाती थी, मगर समय समय की धार, समय के साथ धीरे धीरे उसकी आवाज धीमी होने लगी, साड़ी हल्की बिंदिया छोटी होने लगी। कई बार त्योहार भूल जाती, कभी मनोहार ना कर पाती, आजकल अक्सर वो नहीं गुनगुनाती। अक्सर वक्त से कभी बेवक्त भी काम निपटाती, छत पर चली जाती, चुपचाप अकेली बैठ वक्त बिताती। घर पर सब जन और झल्लाते, पहले चुप नहीं रहती थी और अब देखो पूछते रह जाओ, मुंह से आवाज तक नहीं आती। अरे खाना खा लिया सबने, आकर के बर्तन क्यों नहीं उठाती? कोई भी ये न समझ पाया क्यों धीरे धीरे चुप होती जाती, क्या चटक गया था उसके भीतर, क्यों भला कोई आवाज नहीं आती। वो धीरे धीरे गुम होती जाती, सब एक दूसरे पर दोष लगाते, फिर भी वो सर ना उठाती। थी कभी हवेली जो चमचमाती, अब बस एक खंडर हुई जाती थी, अब बस एक खंडर हुई जाती थी। आजकल वो बहुत कुछ भूल जाती।